दोस्तों आप देख सकते हैं गाड़ी पोर्श है और इसका हमने बोल रहे हैं पावर विंडो मशीन। मशीनें ख़राब थी, गिलास आप डाउन नहीं मिल रहा है, तो इस टाइम रिकॉर्ड करने की कोशिश चल रही है। आप देख सकते हैं किस तरह से करते हैं, देख सकते हैं हमारे पास से मशीन निकालेंगे। इसको बहुत सारा देख सकते हैं, नीचे से खोलेंगे, बाहर निकालेंगे इसको, कवर हमारे बाहर आ गए हैं, आप देख सकते हैं। इसके बाद से हम मशीन को बाहर निकालेंगे। इसको हम डाउन कर देंगे ताकि स्क्रू खुल सकें। मशीन गैस के लिए स्क्रू होते हैं, देख सकते हैं। इसको फिट कर दिया, इस टाइम से निकालेंगे। बहुत सारे वायर मशीन आ रही थी, ड्रिल मारते हैं ताकि वो प्लास्टिक टूट गई। इसको लगा के इसको रोकेंगे। इसके बाद से केबल चेंज करेंगे, केबल लगाएंगे। मशीन से हम होल करेंगे, होल करने के बाद 2 स्क्रू लगाएंगे। चेंज कर दिया, मशीन रेडी हो चुकी है। बड़े थे, साइज को कट किया है, दोबारा फिर से गोल में लगाएंगे। मशीन हमारी इस टाइम रेडी हो चुकी है। प्लास्टिक का कवर लगा के इसको फिक्स कर देंगे। फिक्स करने के बाद से हम फिर से गाड़ी की मशीन को फिट करेंगे। अभी आप डाउन चेक करेंगे, आप डाउन चेक करेंगे। मशीन हमारी रेडी है। इसके बाद से गाड़ी को फिट करेंगे मशीन में। टाइट मारते हैं, दोनों टाइट कर लिए हैं। इसके बाद से गाड़ी में फिट कर लेंगे मशीन को। आप देख सकते हैं फिट करने का प्रोसेस चालू हो गया है। वायर वगैरह बहुत से होते हैं, उसको पास करना पड़ता है।
स्कूल टाइप के क्लास को डाउन चेक कर देंगे। गाड़ी पोर्च है, पोर्च 2016 मॉडल 16 स्कूल टाइप के ग्लास डाल देंगे। ग्लास डालने के बाद से हम इसको टाइट करेंगे और डाउन चेक करेंगे। आप देख सकते हैं स्टैंड और डाउन नीचे भी कर रहे हैं ग्लास को। ग्लास फर्स्ट क्लास चल रहा है। सही तरह से मशीन फिट की हुई है, सही तरह से मशीन फिट की है। अब इस टाइम हम टी लगाएंगे फिर से। आज भन्ने मलाई थाहा थियो होइन सिक्ने गरिनँ त्यही भएर मैले गरेँ मैले मागे इमेजिने स्टिकर बनाइदिन्छु क्या अनलाइन आउने त्यो थाहा हुन्छ क्या भन छोरो खै तिमीले त गीत मान्छौ के तिमीले त गीत मानेर हो कि जाने त गर्दाखेरि खन्दाखेरि त पानी गरेर